خاک ہو جائے
Oh.
तो कला खून तब आगे बढ़ा ले के सर शाहे जमा देखो सब लोगों ने फिर कैद में एक और जवाब देखो सब लोगों ने फिर कैद में एक और जवाब थावरम पाव पे तनजो से डर रहा था और रस्सी खींचे हुए ओटों को चला जाता रस्सी खींचे से ज्यादा कीमती वक्त इतना वक्त जो कीमती है उससे हम लोग एहजाब हों कोशिश करें कि ज्यादा से ज्यादा उनसे इल्म हासिल करें अपने छोटे भाइयों के लिए और छोटे बच्चों के लिए। सब पढ़ाई करते हैं, सब अच्छे अच्छे कॉलेज स्कूल्स में जाते हैं, इल्म हासिल करते हैं। ये खुशकस्मती है कि हम लोगों को यह दरगाह मिली हुई जहाँ बिना किसी उजरत के आप आते हैं और इल्म हासिल कर सकते हैं। आज के डेट में सबसे महंगी तालीम हासिल करना और इलाज करना, ये दो खास चीज़ें इस वक्त माशरे में जिस पे इमामिया वेलफेयर एंड कल्चरल एसोसिएशन काम करती है। बेसिक काम हमारा यही है कि हम लोग जो निगरान हैं और लोगों की मदद से बच्चों की तालीम में कुछ मदद दे सकें या जो बीमार है उसका इलाज करा सकें, ये मकसद इमामिया वेलफेयर एंड कल्चरल एसोसिएशन का। उसके अलावा अशरे अरबईन यही एक जगह है जहाँ सबको इज्जा किया जा सकता है और दूसरा प्रोग्राम जश्न तालीम के नाम से दोनों तमाम लोगों से इसको है कि वक्त की पाबंदी का ख्याल रखिए। 19 सफर को शब में मैं इसके बाद आलम मुहतरम बनाना हूँ और 20 सफर की मजलिस सुबह 10 बजे होगी। मजलिस के बाद ज़ियारत के अरबईन का अहतमाम है जिसकी बहुत ताकीद की और जिसे हम लोग कदमगाह के बाहर करेंगे और इंशाल्लाह साल मेरी साथ हमारे मोहन तालीम से पढ़ाई जाएगी।
سمجھتے ہیں مجلس کے متعلق کہ ابن اسد اللہ کا دربار ہے یہ, ابن اسد اللہ کا دربار ہے یہ, مجلس نہیں ایک تخت گلزار ہے یہ, مجلس نہیں ایک تخت گلزار ہے یہ, اور پہلے دور عشق نظر کر لے مومن, پہلے دور عشق نظر کر لے مومن, پھر چاہے جو سب پھر چاہے سو لے سخی کی سرکار ہے یہ. انسو ملک و حور کی مجلس یہ, انسو ملک و حور کی مجلس یہ ہے, تاج سر جمہور کی مجلس یہ ہے, ہوتی ہے گناہ کی سیاہی زائل, ہوتی ہے گناہ کی سیاہی زائل, واللہ عجب نور کی مجلس یہ ہے, واللہ عجب نور کی مجلس یہ ہے. فصل اعضا جدا جدا مجلس ہے, فصل اعضا جدا جدا مجلس ہے, گھر گھر ماتم ہے جا بجا مجلس, گھر گھر ماتم ہے جا بجا مجلس ہے, ماشاء اللہ چشم بدرور انیس کیا مجمع مومن ہے, کیا مجمع مومنی ہے, کیا مجلس. خم بخم کا گل ہستی کا فسانہ ہے عجیب, اس کے بننے کا بگڑنے کا بہانہ ہے عجیب, حیرت بے کسیے آئینہ خانہ ہے عجیب, اور ایک گرہ بھی نہ کھلی قسمت شانہ, ایک گرہ بھی نہ کھلی قسمت شانہ ہے عجیب, اور گٹھیاں اور بھی بڑھتی ہیں گتھیاں اور بھی بڑھتی گئی سلجھانے سے, زلف لگتی رہی کچھ بن نہ پڑا چاندنی, اللہ اللہ جسے ہے بخت یہ تقدیر مجاز, ہٹ کے شانہ کہے زلفوں سے تیری عمر دراز, اور دلی یہ آنکھ میں آتے رہے اور باب نیاز, مگر اٹھے نہ کسی کے لیے یہ پردے راز, بس کے ایک عالم انکار ہے دنیا تیری, ایک سرا پردے اسرار ہے دنیا تیری, کیونکہ غیرت نے تیری پردہ اٹھایا ہی نہیں, کیونکہ غیرت نے تیری پردہ اٹھایا ہی نہیں, جن میں تھا جن میں تھی تیری جھلک ان کو دکھایا ہی نہیں, اور ان کو تاریخ کی مجلس میں بٹھایا ہی نہیں, ان کا حق ان کے زمانے سے دلایا ہی نہیں, یہی انصاف ہے, یہی انصاف ہے, مزدور کو اجرت نہ ملے خون بھی دے تو اسے خون کی قیمت نہ ملے, جانتا ہوں کہ محبت کا صلہ کچھ بھی نہیں, جانتا ہوں کہ محبت کا صلہ کچھ بھی نہیں, قیمت خون شہیدان وفا کچھ بھی نہیں, امتحان شوق کا ہے ورنہ جفا کچھ بھی نہیں, بے رخی ناز محبت کے سوا کچھ بھی نہیں, مگر اس حسن تغافل کا نتیجہ بھی تو دے, اپنے مقصد کی تباہی کا تماشا بھی تو دے, ایسے اندھے کے جو توہین شب ماہ کریں, ایسے بندے کے جو تاریخ کو گمراہ کریں, اور پردے خدمت دی میں ہوا سے جا کریں, خون بندوں کا پیئے نصرت اللہ کریں, ایسے لوگوں پہ بھی ہوتی رہی شفقت تیری, سچ ہے سچ ہے غالب ہے تیرے قہر پہ رحمت تیری, پھر بھی حیرت ہے کہ کچھ خاص ہیں اہل ایمان, پھر بھی حیرت ہے کہ کچھ خاص ہیں اہل ایمان, تیری تاکید سے دنیا جنہیں کرتی ہے سلام,
तेरी ताकीद से दुनिया जिन्हें करती है सलाम, ऐसे मोहसिन भी हैं आगाह नहीं जिनसे आवाम। क्या ये शाया है तेरे आदमी के रब्बिया राम, क्या ये शाया है तेरे अदल के रब्बिया राम। मैं ये कहता नहीं इनाम न जी खोल के दे, हाँ मगर हक के तराजू में जरा तोल के दे, यही इंसाफ है, यही इंसाफ है तेरा। तेरी रहमत के निसार कुछ पहाड़ों को तो कुरान कहते तेरा, और वो सहरा के जो तूने वफा से मनार, तेरे नामों से शरीयत में ना हो उसका बता। क्या मिना ही है फकत एक गुलिस्तान तेरा, करबला भी तो है जीता हुआ मैदान तेरा। जिस जगह खून से लिखी है कहानी तेरी, क्यों ना हज फर्ज हुआ उसका जबानी तेरी। क्यों है खामोश यहाँ मर्तबदानी तेरी, उस फंदाने जबीहा हो निशानी तेरी, और तमसीले मजारे शुहदा बिदत हो, जुलजनाहे शहलौला के लमा बिदत हो। आजरा प्यास में पानी के लिए दौड़ लगाएं, उनके अंदाज रविश हज के मनासिक बन जाएं, और अब्बास जो बच्चों के लिए नहर पे आए मश्क पानी से भरे, जंग करें खून में नहाए, तो ये जज्बात तेरी अजमत की गवाही भी ना हो, यानी मिन जुमले आयत इलाही भी ना हो। तोल मीजान अदालत में जरा जुल पे जलील, तोल मीजान अदालत में जरा रब पे जलील, एक तरफ सब्र हुसैन एक तरफ अजम खलील। शर्त इंसाफ है ये खालिक अफकार जमील, शर्त इंसाफ है ये खालिक अफकार जमील, इस तरफ ओन मोहम्मद है उधर इस्माइल। जिब फर्जंद पे राजी बहरादा तो न थी, जिब फर्जंद पे राजी बहरादा तो न थी, हाजरा सब्र में जैनब से ज्यादा तो न थी, हाजरा सब्र में जैनब से ज्यादा तो न थी। Thank you.
البريه وافضلي خليقته محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على الأئمة الطاهرين المعصومين المنتجبين المطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما بقية الله في الأرضين وحجته على الخلائق أجمعين ولعل دائمة الأبدية على أعدائهم أعداء الله أجمعين من يوم ظلمهم إلى لقاء يوم الدين أما بعد فقد قال مولانا الإمام العلي عليه الصلاة والسلام إلى الله أشكو من معشر يعيشون جهالا ويموتون ضلالا ليس فيهم سرعة نظر من الكتاب إذا تليا حق تلاوته ولا سرعة أنفق بيعا ولا أغلى ثمنا من الكتاب إذا حرف عن مواضعه ولا عندهم أنكروا من المعروف وعرفوا من المنكر صدق مولانا الإمام علي عليه الصلاة والسلام مولانا الطاهر الدكتور محمد چند موضوعات کی تو اشارہ کروں گا آپ کے خدمت میں
یہ وہ چیزیں ہیں کہ جو دین سے دوری اور دین سے قریب ہونے کا سبب بنتی ہیں یا دین میں انحراف کا سبب بنتی ہیں. جو ذیلیہ ناوین ہے وہ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں. اس سے پہلے ایک چیز اور عرض کرتا چلوں, میری عادت یہ ہے میں مجلس جب پڑھتا ہوں تو اس کے لیے نوٹس تیار کروں تاکہ بہرحال بات مستند رہے, اور کہیں بھی میں جاتا ہوں میرے پاس میرے خیال سے ایسے چھوٹے چھوٹے بہت سارے کاغذات بھرے ہوئے ہیں. تو بہرحال آپ اس سے کیا نا کیونکہ آف دا ٹریک ہے, یہ جو عام رویہ اس کے مطابق نہیں ہے. ایک صاحب کے مجلس پڑھنے گئے, ان کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا, مجلس ختم ہونے کے بعد صاحب نے کہا کہ یہ کیسے مولانا ہے, تو کچھ یاد ہی نہیں دیکھ کے میں جس پڑھتے. لیکن بہرحال اپنی بات کو مستند کرنے کے لیے, اس کی اوتھینٹسٹی کے لیے, اور تاکہ موضوع پہ رہے, اور جس چیز کو سرنامہ کلام قرار دیا ہے اس چیز پہ حتی الامکان گفتگو ہو سکے. دوسری کوشش میں میری یہ رہتی ہے, میں ایک طالب علم ہوں اور یعنی ایک بہت ادنا سا اور چھوٹا سا طالب علم ہوں, کہ جس موضوع کے اوپر گفتگو کرنی ہے حتی الامکان اس موضوع سے باہر نہ جائے, اسی ذہن میں گفتگو ہو جائے. بہرحال جہاں تک اچھا آپ کوشش کریں کہ ہر دن کا الگ موضوع رہے گا, لیکن کبھی اگر کسی موضوع سے متعلق کچھ باتیں رہ گئی تو میں نیکسٹ ڈے دوسرے دن کے موضوع کو کنٹینیو کرنے سے پہلے اس بات کو مکمل کرنے کی کوشش کرتا ہوں. ضروری نہیں ہے کہ موضوعات کا انبار آپ کی خدمت میں پیش کروں. موضوعات کا مثال کے طور پہ گوڈاؤن تیار نہیں کروں, اصل کوشش یہ رہے گی کہ جو باتیں ہیں وہ ڈلیور ہو سکتے ہیں صحیح طریقے سے آپ کی خدمت میں. جن موضوعات کو گفتگو کر دیے وہ ہم حق کو ادا نہیں کر سکتے اس کا یقیناً بہرحال, لیکن یہ کہ حتی الامکان اس پہ مختلف جہات سے جہاں تک کوشش ہو سکتی ہے اس پہ گفتگو. کوشش کرتا ہوں زیادہ تر اپنی اختراعات اور اپنی تحریروں سے زیادہ قرآنی منابع, احادیث, نہج البلاغہ, صحیفہ سجادیہ, جو ہمارے بیسک اور بنیادی ریسورسز ہیں ہمارے معلومات و معارف, اس کے بعد اس کو کس طرح انٹرپریٹ کیا ہے ہمارے بزرگ علماء نے, کس طرح ان کی تشریح کی ہے, یہ چیزیں ہمارا اکثر ریسورس ہوا کرتی ہیں, گفتگو کا ذریعہ اور مطالعے کا ذریعہ ہوتی ہیں. جن موضوعات سے سلوات پر ہم بتا جن موضوعات پہ گفتگو کرنی ہے اس پہ کوشش یہ کرتا ہوں کہ کم از کم جس تاریخ کو پیش کر رہا ہوں یا جس موضوع کو پیش کر رہا ہوں اس کا اثر حاضر سے ربط, موجودہ حالات سے اگر موضوعات کا ربط نہ ہو تو انسان سن کے چلا جاتا ہے, صرف تاریخی معلومات سے خوش ہوتا ہے, اگر اس کی اصلی تدبیر نہ ہو تو وہ فائدہ مند نہیں. یہ کوشش کرتا ہوں کہ تاریخی معلومات کو اصلی اس کی اصلی تدبیر کرنٹ افیئرز سے, البتہ بہت زیادہ شاید میری اخبارات پہ نگاہ نہ ہو یا بہت زیادہ اصلی موضوعات پہ نگاہ نہ ہو, لیکن کوشش کرتا ہوں نگاہ رہے تو حالات حاضرہ سے اس کو مربوط کرنا. یہ بھی دعویٰ نہیں ہے کہ پوری طرح سے سماجیات کو پہچانتا ہوں, لیکن کوشش یہ کرتا ہوں بہرحال جو مشکلات سماج میں جو چیلنجز ہیں جو ہمارے لیے خاص کر ہمارے جیسے یا ہم سے چھوٹے بھائی یا ایک جدید نسل کے لیے جو چیلنجز ہیں جن کو ہم فیس کر رہے ہیں اور جو اس سے برے اور خطرناک شکل میں ہمارے سامنے آنے والے ہیں ان کو کوشش کرتا ہوں ایڈریس کروں, یہ کوشش ہماری رہتی ہے. اور میرا انشاءاللہ امید رہے گی کہ آپ بھی اس کو ایکسیپٹ کریں گے اور اکثر امکان جو ہے وہ کوشش کریں گے اس بات پہ گفتگو ہو سکے. جن موضوعات کو میں نے نظر میں رکھا ہے اس میں دین کے انحراف کے اسباب, اچھا کیونکہ یہ دونوں دین سے انحراف, دین سے دوری اور اس میں انحراف اور دینداری, یہ ایک دوسرے کے اپوزٹ ہے. عربی کا محاورہ آپ نے سنا ہے کہ تعرف الاشیاء بافضادھا, بہت معروف اکثر آپ سنتے ہیں کہ کسی چیز کی شناخت اس کی ضد سے ہوتی ہے. تو ان دونوں کو بیک وقت دونوں پہ گفتگو کرنا شاید اسی بھی موضوع ضروری نہیں, لیکن کسی ایک کو اگر ہم صحیح سے پہچان لیں
तो दूसरे की शराब कत्ल इम्कान हो जाए। अगर हम मिसाल के तौर पे नूर की अहमियत को पहचानना चाहते हैं तो अंधेरे की अगर हम शनाख्त कर लें तो खुद बखुद नूर की शनाख्त हो जाएगा। इम्पोर्टेंस, उसकी अहमियत, हर चीज। मिसाल के तौर पे राहत को अगर हमें राहत, क्योंकि अक्सर जो चीज इंसान के पास होती है तो उसको नहीं समझ पाता, लेकिन उसके पास जब वो चीज ना हो तब उसकी अहमियत का अंदाजा होता है। नावेल उस्मान से किसी मशहूर वाक्य आपने सुना है, सिर्फ मिसाल के तौर पर उस करूं, आपने अदब कहां से सीखा? कहा बेअदबों से। उनके पास अदब नहीं था, मैंने उनसे अदब सीखा। यानी क्या मतलब है? यानी उन महफिलों में जाते थे, उन मजलिसों में जाते थे कि जहां बेअदबी सिखाई जाती? नहीं अजीब, बेअदबी के अंजाम को देख के उन्होंने अदब के फायदे को सीखा। अंजाम इंपॉर्टेंट है, असल उसके बेअदबी का नुकसान क्या है, उसका अंजाम क्या है, उसका कॉन्सिक्वेंस क्या होता है, उसके नुकसान क्या होते हैं, जब इंसान उसको पहचान लेता है। तो ये एक जिद के जरिए किसी असल की शनाख्त जो है, ये कानून है फलसफा। तो यही चीज आप देखें, हम मिसाल के तौर पर बेदीनी, एक तो उसके असबाब, उसके बाद उसके नुकसान, इन्हराफ, उसके असबाब, उसके नुकसान, अगर हम इनकी शनाख्त कर लें तो खुद ब खुद दीनदारी का फायदा हमारे सामने आ जाए, उसकी इंपॉर्टेंस, उसकी जरूरत। और खुसूसन आज के दौर में जो बहरहाल हमारे बुजुर्गों ने अपनी जिंदगी गुजार दी, जिन मुश्किलात और जिन सख्तियों का उन्होंने सामना किया, शायद मौजूदा असल हाजिर की मुश्किलात के मुकाबले में वो मुश्किलात हेज थी, गर्चे अपने जमाने में बहुत बड़ी मुसीबत थी, गर्चे अपने जमाने में। मैं उसकी एक मिसाल आपकी खिदमत में अर्ज करूं, फिर बात को ज्यादा दूर नहीं दूंगा, इसमें जल्दी से गुजर जाऊंगा आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि आप देखें, जब जितनी खुद रफ्तार सवारी की होगी उसके जरिए होने वाला नुकसान भी उतना ही कम होगा। इंसान मिसाल के तौर पर फर्ज कीजिए, एक साइकिल चला, साइकिल से अगर गिर जाए तो हाथ पैर में खराश आएगा, बाइक चलाएगा तो उससे जो है हाथ पैर टूटे, अगर कार की स्पीड पर चलाएगा तो खुद वो खत्म हो जाएगा, कार चलाएगा उसका हादसा, उसके अपने नुकसान, प्लेन का अपना नुकसान, ट्रेन का अपना नुकसान। जितनी रफ्तार बढ़ती जाएगी उससे पेश होने वाले हादसे का नुकसान भी उतनी ज्यादा। मैंने जो अभी आपकी खिदमत में अर्ज किया कि हमारे बुजुर्गों ने अपनी जिंदगी गुजारी, उनके जमाने में जो मुश्किलात थी वो बहुत ज्यादा थी, लेकिन आज के जमाने की मुश्किलात क्यों, जिस जमाने में वो थे उस जमाने में दुनिया की रफ्तार इस कदर तेज नहीं थी, लिहाजा उसकी उस जमाने में उनके दौर में जो मुश्किलात थी उसकी भी रफ्तार कुल थी, लेकिन आज के जमाने में दुनिया की रफ्तार इस कदर तेज हो गई है जिसको हम तरक्की का नाम देते हैं। जितनी तेजी से इंसान आगे बढ़ता जा रहा है, जब हादसा होता है तो उसका नुकसान भी उतना ही ज्यादा होता है। आज मिसाल के तौर पे वसाइल मालूमात, जिसमें एक बड़ा रोल जो है वो सोशल नेटवर्क अदा कर रहा है। आज से पहले यानी बहुत इंफॉर्मेटिव चीज, बहुत अच्छी चीज, इसके जरिए आप अक्सर सुनते हैं, मैं बहुत ज्यादा इस पर वक्त नहीं लूंगा, एक अहम रोल अदा कर रहा है किसी भी चीज को पहुंचाने के लिए, कोई मैसेज कन्वे करने के लिए, कोई पैगाम पहुंचाने के लिए एक बड़ा रोल है सोशल नेटवर्क का। लेकिन आप कितने अच्छे अच्छे पैगाम पहुंच जाते हैं, फर्ज कीजिए कल मिसाल के तौर पर आज भी बताते हैं, बहुत से लोग, मुझे ज्यादा दिन नहीं हुए इसमें, 2 साल हुए, आज भी बताते हैं कि मौलाना आज से तकरीबन 10 से 15 साल पहले हम लोग तकरीबन जुमे का दिन, जो फ्राइडे छुट्टी का दिन हुआ करता है, तो उस दिन हम लोग तकरीबन 4-4, 5-5 घंटे खड़े रहते थे टेलीफोन की लाइन में अपने घर वालों को फोन करने के लिए। बहुत से लोग मिसाल के तौर पे जब सफर पे उनका अजीज कोई दोस्त जाता था तो कैसेट रिकॉर्ड करके अपने घर वालों को पैगाम भेजते थे, 2-3 महीने के बाद जब वो वापस आता था तो कैसेट रिकॉर्ड करके उसको वहां से जवाब मिलता था। लेकिन आज अजीजों कितनी रफ्तार के साथ, तेजी के साथ, आज घर बैठे कहीं जाने की जरूरत नहीं। जिस मंदिर की तरफ आपको ले जाना चाह रहा हूँ कि जिस तरह आज की पेशरफ्त और तरक्की ने इंसान के लिए वसाइल को आसान बना दिया है, आज की इस पेशरफ्त जिंदगी ने मालूमात को इतना आसान बना दिया। अब आपको फर्ज कीजिए, पहले मिसाल के तौर पे मजलिस में इनवाइट करने के लिए फोन करना पड़ता था, रुका देना पड़ता था, आज आपने 1 मिनट में 1 मैसेज
तैयार किया और सर्कुलेट कर दिया। कम से कम थोड़ी देर में दुनिया भर में मैसेज घूम गया। कितना अच्छा तरीका है अजीजों मालूमात को शेयर करने का। लेकिन आप जरा इसके नुकसानात की तरफ तवज्जो करिए। जितनी तेजी से अच्छी बातें फैलती हैं, उतनी तेजी से नुकसानदेह मवाद भी समाज में आया होता है, उतनी तेजी से समाज में आ रहा है। तो वैसे हालात में अब ये चैलेंजेस क्या है कि नहीं हमारे लिए? ये चैलेंजेस कल के बुजुर्गों के लिए ये चैलेंजेस नहीं थे, ये मुश्किलात नहीं थी कल के बुजुर्गों के लिए? अगर कोई एक एतराज करता था, कोई एक मिसाल के तौर पर कोई फितना उठता था, तो किसी इलाके में पहुंचते पहुंचते वो असल ओरिजिन जहां है उस फितने का, वहां वो फितना खत्म हो चुका होता। लेकिन आज के जमाने में लम्हों में फितना, फिक्री फितना, अकीदती फितना, दीन में लराफा, दीन के नाम पे जो चीजें इंट्रोड्यूस की जा रही है, दीन के नाम पे जो चीजें पेश की जा रही है। क्योंकि मसला ये कि पहले माइक जो हर एक को नहीं मिलता था, पहले डाइस हर एक को नहीं मिलता था, आज माइक भी हर एक को मिल गया, डाइस भी हर एक को मिल गया। आज हर एक के पास जो है एक छोटी सी डिवाइस अपनी बात पहुंचाने के लिए। तनकीदी गुफ्तगु नहीं कर रहा हूं, तो हकीकत रियलिटी है। तो अब ऐसे माहौल में कि जहां इस कदर पेशरफ्त यानी तेजी के साथ इंसान आगे बढ़ रहा है, ऐसे माहौल में खतरा भी बढ़ रहा है। ऐसे माहौल में वो पहले वो लोग की जो फर्श की मुनरिफ हुआ करते थे, जिनकी फिक्र मुनरिफ हुआ करती थी, वो बहुत महदूद थे, उनके नजरियात महदूद थे। लेकिन आज जमाने की तरक्की ने उनको मौका दिया है बड़ी तेजी के साथ। और याद रखिए 23 घंटे, 23.5 घंटे आप किसी बच्चे को, किसी इंसान को, किसी जवान को, किसी नौजवान को ऐसी फिजा में रखिए जो बिल्कुल पाक हो, बिल्कुल पाक ताहिर हो, और आधे घंटे उसको आप आजाद फिजा में रखिए। 23.5 घंटे का जो असर नहीं होगा वो आधे घंटे का होगा। साढ़े आधे घंटे में 23.5 घंटे का असर जाहिर हो सकता है। क्यों अजीजों? क्योंकि बात चीजें जिनमें जज़ाबियत कशिश हुआ करती है, जाहिरी कशिश हुआ करती है, इसके सिलसिले में जाहिर अर्ज करूंगा अजीजों। तो इन बातों को एड्रेस करना है। चंद मौजूद आपकी खिदमत में एक सलवात पर मुहम्मद हो रहा है। तेजी से जो दीन से दूरी का दूरी बढ़ती जा रही है, उसका एक सबब, मैं देखिए रिचुअल्स की बात नहीं कर रहा हूं, मैं रसूमात की बात नहीं कर रहा हूं, रसूमात की तरफ रुझान बढ़ता जा रहा है, मैं उनकी मुहिम भी नहीं कर रहा, मैं किसी के मुकद्दसात, किसी के जज्बात को पामाल भी नहीं करना चाहता। प्लीज पूरी बात जब तक इस सुनने का कोई फैसला ना करे। अदब सुहर का तकाजा भी है कि ऐसे तो मैं किसी के जज्बात की तोहीन नहीं कर रहा। लेकिन आज जो तेजी से मिसाल के तौर पर रिचुअल्स बढ़ते जा रहे हैं, रुसूमात का रोज बरोज इजाफा, हर दिन एक नई चीज इंट्रोड्यूस हो रही, हर दिन एक नई चीज को लॉन्च किया जा रहा। अब कभी कभी मालूम नहीं हो पाता है इसका मेन ओरिजिन कहां, कभी कभी नहीं मालूम हो पाता कि कहां से ये चीज आई है, नहीं समझ में आता है। क्योंकि जानते हैं मुल्ला नसुद्दीन के मुहावरा मशहूर है कि असल जो है इंसान ओरिजिन को तलाश, उमूमन मैं जब भी बात कर रहा हूं 80% लोग ओरिजिन किसी चीज का तलाश नहीं करते हैं, वो जो बात सामने होती है उसको राइज करते हैं, उसी चीज को नकल करते हैं, उसी चीज को पेश करते हैं, उसी चीज पे तबसरा होता है। ये जो हमने सुना है मुहावरा मशहूर है कि मिसाल के तौर पे कौवा कान ले गया और अपने कान को तलाश किए बगैर जो है वो कौवे के पीछे भाग रहा है, ये आज के जमाने में महसूस किया जा सकता है। अभी एक मैसेज आप सर्कुलेट कीजिए, 80% लोग जो है उसको रिएक्ट करने लगे, कोई भी उसकी तय तक तहकीक नहीं करता। तो ऐसे माहौल में, ऐसे मुआशरे में जहां तेजी से खराबियां, तेजी से मुश्किलात, तेजी से मसायब, तेजी से मुसीबतें, तेजी से दीन को नुकसान पहुंचाने वाली चीजें, तेजी से इमाम सादिक की हदीस बयान कर लूं, आप कहेंगे मौलाना इतना क्यों बातों को मुगान में, असल बात तक लाना चाहूं जो एक पहला सब्जेक्ट है उसकी अहमियत को वाजे करने के लिए। छठे बात की हदीस से बादरू असबातकुम क़ब्ल अन यस्बतहुमुल मुर्जिआ, नई नस्ल के बारे में एक अहम तवज्जो रखी, अपने अपनी फरमुदात, अपनी हिदायत का एक खास चैप्टर जो है नई नस्ल के बारे में रखा छठे माह के बाद वो असबातकुम कज़ला यस्बतहुमुल मुर्जिआ, अपनी नई नस्ल, अपने नौखैर, अपने नौजवानों की फिक्रों की पहले तुम तरबियत कर लो, इससे कबल के मुनहरिफ लोगों की फिक्रों पर काबिज हो। आज के जमाने में ये थ्रेट बढ़ गए अजीब। तो लिहाजा पहला, सबसे पहला उन्वान क्या है जिसके ऊपर गुफ्तगू करनी है कि दीन से दूरी, इन्हरा
मटेरियलिज्म को है, एक मादा परस्ती को है कि जो दीनी नकाब के साथ रहा है। ये दीनी मादा परस्ती है जो बहुत खतरनाक है, जो कीजिएगा दीनी मादा परस्ती जो ये बहुत खतरनाक है। एक मौजूद ये दूसरा मौजूद वो चीज जो इंसान को खुदा से दूर कर सकता है, दीन से दूर कर सकता है, वो चीज जो इंसान को दीन की तरफ राबित कर सकती है और इंजराब से बचा सकती है, वो मार्फत खुदा। तीसरा मौजूद दीनदारी में इन्हराब, जिसकी तरफ अभी इशारा किया, दीन के नाम पे, दीन के नाम पे दीन मुखालिफ तहरीकें, दीन के नाम पे, मैं जुमला अर्ज करता चलूंगा जिसको आप इस पर तवज्जो कीजिएगा। मुगलिया सल्तनत में जनाब अकबर बादशाह ने एक दीन इलाही बनाया था, या यूं कहूं कि एक कॉकटेल तैयार किया था दीन, ठीक है, जिस अच्छा आज उसका वजूद नहीं, खत्म हो चुका बिल्कुल, ठीक है। जिस कदर इस दीन इलाही ने नुकसान नहीं पहुंचाया है, उससे कहीं ज्यादा इलाही दीन के नाम पे आजकल मुसलमान नुकसान पहुंचा रहा है। जो कीजिएगा दीन इलाही ने उस कदर नुकसान नहीं पहुंचाया, आजकल मुसलमान को नुकसान पहुंचा रहा है, वो उसी इलाही दीन के नाम पे नुकसान पहुंचा रहा है। तो दीनदारी के नाम पे जो इन्हरा होता है उसकी तरफ तवज्जो। बास दीनी इस्तिलाहें हैं, मैं सिर्फ नाम लेता चलूं जल्दी जल्दी, डिफरेंट एंगल से क्या नाम उस पर आप गौर कीजिएगा इंशाल्लाह, मैं भी बातें अपने पेश करूंगा, आप उस पर तवज्जो कीजिए। दीनी डिटरमिनिज्म, दीनी जबरगराई, मैं सिर्फ इशारा करूं तफसील इंशाल्लाह अर्ज करूंगा, सिर्फ इंट्रोडक्शन होगा। कभी कोई मुसीबत आती है आपने देखा एक मोमिन नमाज गुजार मुत्तकी परहेजगार बज़ाहिर जो समाज में राइज है उन चीजों उन तारीफों के मुताबिक उन डेफिनेशन के मुताबिक कभी कोई मुसीबत आती, बहुत सख्त मुसीबत आई तो क्या करता है, खामोशी से, क्योंकि दिल उसका गवारा नहीं करता है कि कुछ बोले अल्लाह, तो आसमान की तरफ ये निगाह करता। आपने कभी गौर किया इस निगाह का मतलब क्या है? ये निगाह अपने आप में पूरा एक स्टेटमेंट, पूरा एक मजमून रखता है कि खुदा मैं ही निगाह था। आपने गौर किया ये निगाह जो है ये नाखास्ता तौर पर जिस बात को वो जबान पे लाने से डर रहा है उस बात को अपनी निगाहों के जरिए पेश करना चाहता है। ये क्या है अजीज, यानी हवादिस के फलसफे से नाशनाई के सबब खुदा की जात में शक करना। दीनी जबर गिराई, दीनी डिटरमिनेशन, इसका ओरिजिन क्या है वो भी अर्ज करूंगा आपके सामने, ये मौजूद बहुत जरूरी है। उसके बाद बहुत सारे इस ज़हन में शायद एक दो दिन की गुफ्तगू, दीनी इस्लाम का गलत तसरुफ, समाज में जो सबसे ज्यादा राइज मौजूद है वो क्या है अजीज, सबसे ज्यादा राइज लफ्ज जो दीन के नाम पे इस्तेमाल होता है वो है सब्र। सब्र की खैर यानी सही डेफिनेशन करना होगा सब्र का। आज सबक पड़ रहा है कि हम एक एक जवान जो दीनदारी इख्तियार करना चाहता है लेकिन जब इस तरह की इस्तलाहें इनकी गलत तर्जुमानी होती है, मिस इंटरप्रिटेशन इनका, गलत बयानी इनकी होती है तो फिर दीन से दूर होने लगता है। तो इन इस्तलाहों का गलत इनकी सही तर्जुमानी। उसके बाद एक बड़ा चैप्टर है हमारा जो हमारे लिए सरमाया है, हमारे लिए यानी हयात है हमारी जिंदगी, वो क्या है आजादारी। आजादारी हमारी जिंदगी है, यानी मैं नफाजी नहीं करने का आदी हूँ, नहीं यूं ही लफ्जों को तूल देने का आदी हूँ। जिस तरह एक माही बगैर आग के बगैर पानी के मछली नहीं रह सकती, एक मोमिन नहीं रह सकता आजादारी के बगैर, ये हकीकत है अजीजो। लेकिन इसमें डिविएशन, इसमें इनराफात, ये वो इबादत जो मैं जज्बात नहीं कर रहा हूँ बहुत जिम्मेदारी के साथ, ये वो इबादत जो तमाम इबादतों से अफजल ताज इबादत, इबादतों को महफूज रखने वाली जीनत देने वाली इबादत। लेकिन किस कदर इसमें इन्हराब, ये इस मौजू पे डिस्कस करना जरूरी है। एक ये अरबईन के अशरे का अहम मौजू है इमाम हुसैन की ज्यारत, ज्यारत का अजीजों ये बहुत अहम चैप्टर है और दिन ब दिन अल्हम्दुलिल्लाह इसमें इजाफा होता जा रहा है, दिन ब दिन इसकी तादाद बढ़ती जा रही है, जाने का खुदा और नवाज है इंशाल्लाह। एक दिन मैं तो कुछ दिन पहले सोच रहा था कि शायद मुमकिन है बहुत सी तंजीमें ये सोचने लगे कि आने वाले दिनों में हमें ये अशरे करबला में ऑर्गेनाइज करना होगा, ये नजर में ऑर्गेनाइज करना, क्योंकि जाने वाले लोगों की क्वांटिटी में रोज बरोज इजाफा हो रहा है। इतना बड़ा मजमा, इतनी बड़ी 20 मार्च दुनिया में कहीं नहीं है आपको, इतनी बड़ी गैदरिंग कहीं नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। लेकिन उसके जहन में जो मसायल है उसकी तरफ थोड़ी सी तवज्जो बहुत जरूरी है, उसका हदफ, उसका फलसफा, उसका मकसद। लोग जाके चले आते हैं लेकिन वहां पहुंच नहीं पाते, बहुत से लोग नहीं जाते हैं लेकिन उनकी रूह वहां होती है। ये अहम मौजूद है, इस
चीज पे तवज्जो बहुत जरूरी है। उसके बाद दुश्मन के हर पे किन किन चीजों को दुश्मन ने निशाना बनाया, मैं सिर्फ एक जुमला इस पर अर्ज करूंगा, इंट्रोडक्शन के नाम से याद रखिए, सिर्फ आपके गौर करने के लिए आज दे रहा हूं ताकि बाद में मौजूद आपके लिए काबिल दर उसकी मिसालें, उसकी मिसालें, उसकी एग्जाम्पल आपकी हिम्मत में पेश करूंगा। पूरी दुनिया में मैं ये सिर्फ बेदलील दावा नहीं अर्ज कर रहा हूं, इसको आप महसूस कर सकते हैं। और आज मेरे ख्याल से शायद हर इंसान, बहुत से लोग ऐसे जिनका सियासत से कोई शगफ नहीं है, सियासत से कोई लेन देन नहीं है, लेकिन जिनका थोड़ा बहुत भी सोशल नेटवर्क से ताल्लुक है वो इस चीज को आज महसूस कर रहा है। दुनिया में सबसे ज्यादा या यूं कहूं तन्हा जो आइडियोलॉजी थ्रेड बनी हुई है और खतरा बनी हुई, इसकी दलील क्या बॉक्स करूंगा, जो खतरा बनी हुई है वो सिर्फ एक नजरिया, एक अकीदा, एक मकतब है। मैं 54 मुल्कों की बात नहीं कर रहा हूं, सिर्फ एक मकतब है। वो क्या मकतब है? और जितने भी हमें किसी दूसरे मकतब से, किसी दूसरे मजहब से, किसी दूसरी आइडियोलॉजी से, किसी दूसरे नजरिए से दुनिया को कोई खतरा नहीं। मैं सिर्फ एक मिसाल आपके खिदमत में दूं अजीजों कि ये जो मिसाल के तौर पे ये बहुत सारी तहरीकें, बहुत सारी तंजीमों में जो ये रैपिड सुरात आई है, तेजी के साथ जो आई है, ये सिर्फ ये 40 बहुत पहले से तहरीकें चल रही है, मंसूबे बहुत पहले से, लेकिन ये 40 साल का अरसा जो है इसमें बहुत सारी चीजें बहुत जल्दी से मुआशरे में गायब होने लगी, बहुत सारे नकाबपोश दुश्मन ने अपना नकाब उठा दिया। और सिर्फ एक मकतब है, और उसकी क्या वजह अजीजों, क्या है इस मकतब के बारे में, मैं सिर्फ एक लफ्ज अर्ज कर दूं, तफसील इंशाल्लाह अर्ज करूंगा। तना एक फिक्र है, तना एक फिक्र, वो क्या है? महदवियत, जमाने के इख्तिताम के सिलसिले में जो तसव्वुर जमाने के इख्तिताम के सिलसिले में, एंड ऑफ द हिस्ट्री, एक किताब लिखी है फ्रांसिस फुकुयामा, जिसमें कैपिटलिज्म को और मौजूदा जा रही है जो इसको तारीख का इख्तिताम किया, इसके बाद फिर कोई दूसरा नया निजाम आने वाला है। ये तारीख का इख्तिताम एक दुनिया ने पेश किया, एक तारीख का इख्तिताम इस्लाम के पास, और इत्तेफाक ये है, जज्बात भी इत्तेफाक ये है कि जितने भी मकतब है मुसलमानों के, उनके पास सही तर्जुमा इस इख्तिताम का नहीं। तन्हा एक फिक्र है ऐसी मकतब तशय्यो जिसके पास सही तौज़ीह, सही वजाहत, सही बयान महदवियत और आखिर जमान के सिलसिले में। अब ये काबिल गौर मतरूक मौजूद हासिल, इस पर जिस तरह से गौर होना चाहिए नहीं हो पाता, इतना अहम मौजूद आप समझिए कितनी, यानी आज ये मौजूद ऐसा है कि मिसाल के तौर पर फर्ज कीजिए किसी घर में कोई बच्चा पल रहा हो और उस घर में लोगों की तादाद बहुत ज्यादा हो और आए दिन उस घर का एक फर्द मारा जा रहा हो, आए दिन उस घर के एक फर्द को नुकसान पहुंचाया जा रहा हो, हर तरफ से तीर के निशाने पे वही घर, वही खानदान, वही कबीला, कितना अफसोस होगा कि उस घर में लोग मरे जा रहे हैं और बच्चों को यह बताया ना जाए कि तुम किस लिए मारे जा रहे हो। आज हमारे समाज की यही मुश्किल है, आज का मिसाल के तौर पे आज दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का हजार शुक्र, इस मुल्क में हम बहुत सिक्योर, हम बहुत से बहुत फ्रीडम है हमें अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है, लेकिन अजीज कुछ तीर ऐसे दूर से चले हैं कि जिसके खास्ता या नाखास्ता निशाने पे हम हैं। अब हम अपने मिसाल के तौर पे अपने बच्चों को, अपनी नस्ल को, अपने मुआशरे को, अगर अपने घर को, अगर हम ये ना बताएं कि क्या सबब है तुम्हारे मारे जाने का, तन्हा सबब जो अजीज हो, तन्हा सबब शियत पे इतने जुल्म और सितम का सिर्फ एक नजरिया है, वो नजरिया में कर दिया जमाने के अख्तिताम का, क्योंकि एक तसव्वुर आज का कर पेश कर रहा। मैं आज ही नहीं गुफ्तगू हो रही थी, इशारा कर रहा था अजीजों कि आप देखें मैं किस ऐसे ही हूं शख्स गुफ्तगू, एक जमाने में था मिसाल के तौर पर इंपीरियलिज्म, जिसकी लाठी उसकी भैंस, उसके बाद मिसाल के तौर पर आज को फर्ज कीजिए आप, उसके बाद डेमोक्रेसी की शक्ल इख्तियार की इस चीज में, क्योंकि थोड़ा अपने आपको डेवलप दिखाना क्या थोड़ा इंसान है। मौजूदा दौर जो चल रहा है अजीजों, वो सरमायादारी, कैपिटलिज्म और इंपीरियलिज्म को जब मर्ज करेंगे, एक तीसरी नई सूरत तैयार होगी कि जिसमें आजादी के नाम पे डाका डालना, आजादी के नाम पे खून बहाना, आजादी के नाम पे जमीनों पे कब्जा करना, ये क्या है? तो ये जदी इस फिक्र के मुकाबले में तन्हा जो फिक्र खड़ी है, तन्हा जो फिक्र इसका मुकाबला कर सकती है, वो फिक्र मकतबे अलवी की फिक्र है, मकतबे मेहदवी की फिक्र है। तो इस
इस मौजूद में गुफ्तगू होना बहुत एक सलाह आपके अल्हम्द लाला और उसके बाद आखिरी गुफ्तगू जो होगी इंशाल्लाह वो खुद ज्यारत अरबईन से मुताल्लिक वो इंशाल्लाह आखिरी दिन जब ज्यारत के लिए गुफ्तगू होगी तो इंशाल्लाह उस जैन होगी कि क्यों इस पर ताकीद हुई आज की बात में ईजाद सिर्फ आगाज के तौर पर अपने वक्त में इंशाल्लाह बात को खत्म करूंगा आज का सब्जेक्ट क्या है इशारा कर रहा हूं उसको कि क्यों क्या सबब है मादा परस्ती की तरफ रुझान का या सादा जबान में कहूं कि क्या सबब है इंसान दीन से दूर होता जा रहा मटेरियलिज्म मादा परस्ती की तरफ रुझान इंसान को खुद ब खुद मिसाल के तौर पर आप किसी मंजिल से नजदीक होते जाएंगे तो अपने मकसद से अपनी दूसरी मंजिल से आप दूर होते जाएंगे आप देखिए क्यों क्या सबब इसके एक कॉज आप बुनियादी कॉज पे गौर कीजिएगा देखिए कोई भी दीन कोई भी फिक्र कोई भी मकतब उस वक्त समाज और मुआशरे में अपनी जगह बना सकता है जब समाज और मुआशरे की हर जरूरत को वो फुलफिल कर सके जब तक मुआशरे की समाज की इंसान की फर्दी जिंदगी इंसान की इज्तिमाई जिंदगी उसकी सोशल लाइफ पर्सनल लाइफ उसके रिश्ते उसके ताल्लुकात उसका बिजनेस उसके सोशल अफेयर उसके मामलात जिंदगी के जब तक दीन उसका जवाब नहीं देगा जब तक वो फिक्र उसका जवाब नहीं देगी इंसान उसकी तरफ राग़िब नहीं होगा बहुत तवज्जो से सुनिएगा उसकी तरफ उसका रुझान नहीं बढ़ेगा क्योंकि दीन के नाम पे आप देखिए एक मुद्दत तक मिसाल के तौर पर 1300 साल तक उससे पहले भी 1300 साल तक ईसाइयत ने खासकर चर्च ने कलीसा ने लोगों पे जो हुकूमत की है वो नाम था दीन का लेकिन दरअसल वो हुकूमत जो 1300-1400 साल की जो हुकूमत थी वो दीन के नाम पे हुकूमत नहीं थी ये जो आपने देखा है मिसाल के तौर पे बाज फर्ज कीजिए बाज मुस्तशरिकीन बाज ओरिएंटलिस्ट फ्रॉइड जैसे उन्होंने आके जो नजरिया पेश किया कि दीन जो अफीम की हैसियत रखता दीन जो है मिसाल के तौर पर आप किसी को अफीम दे दीजिए नशे की दवा दे दीजिए या मिसाल के तौर पर उसको आप सेडेशन करते हैं इंजेक्शन देते हैं जरा हाथ से पहले आपने उसको दे दिया उसके बाद आप जो कुछ भी उसके साथ कर ली वो कोई रिएक्शन नहीं दिखाएगा ना आह ना तकलीफ ना कोई इजहार कुछ नहीं ठीक है तो ऐसे मुतफक्किर जो निकले अब पढ़ा लिखा इंसान एक क्वालिफाइड इंसान एक ऐसा इंसान कि जिसने न्यूरोलॉजी के ऊपर रिसर्च खास रिसर्च की मुद्दतों जो है इनमें नफ्स पे काम किया अपना वक्त सर्व किया एक ऐसा कोई मेरे फर्स्ट की कोई ले रहा है कोई पढ़ा लिखा ना हो इंसान अगर वो ऐसे नजरियात पेश करे तो इंसान को जो है वो ताजुब नहीं होना चाहिए लेकिन एक पढ़ा लिखा क्वालिफाइड इंसान ऐसे नजरिए को पेश करे कि दीन जो है वो अफीम की हैसियत रखता है इसलिए क्योंकि जिस दीन में वो पला पड़ा था वो दीन अफीम की हैसियत रखता है बहुत तवज्जो से सुनिएगा अजीजों तो तकरीबन 1300 साल तक मसीहियत ने जो हुकूमत की वो क्या क्योंकि बहुत सारी जरूरतें इंसान के अंदर पाई जाती हैं लेकिन उनके पास जवाब नहीं मिसाल के तौर पे हर इंसान में नाखास्ता तौर पर फिक्र पाई जाती है हर इंसान के जहन में नाखास्ता तौर पर उसके जहन में ऐसे सवाल उठते हैं कि जिसका वो जवाब तलाश करता है उसके जहन में अपने ओरिजिन के बारे में कायनात के ओरिजिन के बारे में कायनात की हकीकत के बारे में रोजमर्रा की जिंदगी में होने वाले उसकी नीड्स जो है नफ्सियाती नीड्स उसकी जरूरतें उसकी ख्वाहिशें इस सिलसिले में बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जिसका जवाब मसीहियत नहीं दे पाई बहुत तवज्जो कीजिएगा अजीज मसीहियत इंसानों के जवाब इंसानों की जिनसी जरूरत का जवाब नहीं दे पाई मसीहियत इंसानों की अकीदती जरूरत का जवाब नहीं दे पाई इंसानों की फिक्री जरूरत का मसीहियत जवाब ना दे पाई जिसके नतीजे में 14th to 15th century में रेनेसेंस का रिवॉल्ट आया यूरोप में यूरोप में जो बेदीनी आई उसका एक बुनियादी सबब था कि मजहब उन इंसानों की समाज की जरूरतों के जवाब से ता सकते मजहब के नाम पे मिसाल के तौर पे मजहब के नाम पे जुल्म मजहब के नाम पे पार्शियलिज्म मजहब के नाम पे नाइंसाफी मजहब के नाम पे मैं इसकी एक मिसाल आपकी खिदमत पे दूंगा ये सिर्फ यूरोप की बात नहीं है सिर्फ मगरबी दुनिया की बात नहीं है जिस जमाने में ये होगा उस जमाने में लोग दीन से मुनहरिफ होते जाएंगे मजहब के नाम पे पार्शलिज्म मजहब के नाम पे जुल्म मजहब के नाम पे सितम मजहब के नाम पे मिसाल के तौर पे पैसे वाला तबका जो था वो बहुत खुश था लेकिन गरीब तबका क्योंकि ये रिवॉल्ट रिनेसेंस का ये जो इंकलाब है कौन सा तबका लेकर आया पैसे वाला तबका थोड़ी लेकर आया गरीब तबका लेकर आया ये इंकलाब एक गरीब तबका क्यों क्योंकि जो
करने का, दीन का प्रॉपर उनकी वजाहत करने का जवाब ना था, लिहाजा उनकी हरकतें सबब बनी कि एक बड़ा तबका दीन से दूर हो गया। अच्छा, ना सिर्फ एक ब्लास्ट हुआ, अजीज है, एक अजीब सी कैफियत हुई, जिसके बाद आप जानते हैं, आप बहरहाल मैं फिलोसफी में आपको नहीं उलझाना चाह रहा हूं कि बाकायदा इस कदर फोकदान हुआ है यूरोप में इस रिलायंस के रिवॉर्ड के बाद के 500 साल में आज तक, कि आप मावराए तबीयत इंसान के अंदर हकीकत पाई जाती है लेकिन उसको मानने के लिए कोई तैयार नहीं। मैं आपको एक मिसाल दूं, इसी यूरोप में 18वीं सेंचुरी में क्या मुसीबतें, बहुत माजरत के साथ, अगर सखी हो तो आप मुझसे बाद में पूछ लीजिएगा। 18वीं सेंचुरी में एक फिलोसफर गुजरा, 18 से 19 सेंचुरी में, कि क्या हालात, क्या क्या मुश्किल है, मुश्किल यह है कि मैं सूफिस्ताइज जो यूनान में एक जमान में पाए जाते थे, सफसतागर यूनान में मिसाल के तौर पे 2000 साल पहले उससे कब्र पाए जाते, अफलातून और इनसे पहले के जमाने, एरिस्टोटल के जमाने में पाए जाते थे। तो उस जमाने में एरिस्टोटल के मुताबिक में जो लोग थे वो कौन थे, सफसतागर। जदीद सफसतागरी जो है, सफसतागरी क्या है, यानी सबसे वो, मैं वकला से माजरा चाहूंगा, अगर यहाँ वकील बैठे हैं उनसे माजरा चाहूंगा मैं, लेकिन वो उस जमाने के वकला थे, वो लॉयर्स थे, उनका पेशा क्या था, वकालत। तो वकालत के पेशे में वो इसलिए वकील, जितना हाजिर वकील होगा, जितनी उसकी मिसाल के तौर पे कंट्रोवर्सी, जिस कदर वो तहलील तजिया और प्रेजेंटेशन जितना स्ट्रांग होगा, जिस कदर वो कन्विंस कर सके जज को, जितनी जल्दी जो है मिसाल के तौर पे केस को सॉल्व करा सके, वो माहिर वकील पाला है। यानी जिस तरह वो हक पसंद वकला की मैं बात नहीं करूं, उमूमन जो दुनिया में राय वकालत है उसमें ये कि जो फर्ज कीजिए जज को अपनी दलीलों के जरिए कन्विंस करते वो माहिर वकील माना जाए, क्योंकि उसी की दलीलों की बुनियाद पर जो सबूत वो पेश करता है जज फैसला देता है। उस जमाने में ये सफसतागर जो थे ये सब वकला थे, इनकी मुश्किल क्या हुई, इन्होंने देखा कि हम अपनी तहकीक, अपनी तहलील, अपने अपने डिबेट के जरिए हम हर चीज को साबित कर देते हैं, हम जालिम को मजलूम, मजलूम को जालिम साबित कर देते हैं, चोर को शरीफ, शरीफ को चोर साबित कर देते हैं। ये जो उनके, अब ये आहिस्ता आहिस्ता कॉन्फिडेंस उनका डेवलप होता गया, नतीजा ये पहुंचा, इस नतीजे पे सफसतागर ये पहुंचे कि अब जब हम हर चीज के वजूद को साबित कर सकते हैं, यानी अशिया का वजूद हमारी दलीलों का ताबे, यानी कोई भी चीज अपना ओरिजिन नहीं रखती है, कोई भी हकीकत अपना ओरिजिन नहीं रखती, जिसको वकील ने साबित किया वो हकीकत, ये नतीजा सबक बना कि उन्होंने हर चीज का इनकार करना शुरू किया। यूरोप में रिनेसेंस का जब रिवॉल्ट आया, ये जदीद सफसतागरी शुरू हुई 17 से 18 सेंचुरी में, 19 सेंचुरी तक रही। क्या वो एक तबका कहने लगा नहीं किसी चीज की हकीकत नहीं, हत्ता हम है कि नहीं ये भी नहीं मानते, पॉप मजहब ऐसे नहीं ना, मैं हूं क्या नहीं। तो हेगल एक फिलोसफर था, जर्मन का फिलोसफर, उसने एक नई तरकीब निकाली इस मुश्किल को हल करने के, क्या तरकीब निकाली, तो आप कहेंगे कि मौलाना कहां से हेगल को और जर्मन को, लेकिन कुछ बातें आपकी हिम्मत में पहुंचानी जिसके लिए जरूरी है। तो हेगल ने एक तहकीक निकाली के देखे इंसान हर चीज का इनकार कर दे, अपने शक का तो इनकार नहीं कर सकता, हम हर हकीकत का इनकार कर दे, लेकिन ये जो हमारे जहन में डाउट है, शक है कि हाँ कि अशिया के वजूद में शक है, अगर इंसान इस शक का भी इनकार कर दे तो फिर खत्म हुआ, फिर मुकदमा ही खत्म हो गया, हर चीज का अपने इनकार कर दे, जमीन का, आसमान का, सारी हकीकतों का इनकार कर दे, लेकिन अपने शक का इनकार नहीं कर सकता। हेगल ने चीजों के वजूद को और हकीकतों को साबित करने के लिए सबसे पहली दलील इस शक को बनाया कि मैं शक कर रहा हूं, इसका मतलब शक एक ऐसी चीज है कि जिसके लिए शक करने वाले का होना जरूरी है, जब शक करने वाला है तो शक करने वाले को कोई लाने वाला भी होगा, शक करने वाले के वजूद को वजूद में लाने वाला भी होगा। तो आप ये बताइए, ये जदीद सफसतागरी शक के जरिए कायनात के वजूद को इस नतीजे तक पहुंचा, इसका बुनियादी सबक क्या था, इसका बुनियादी सबक है सवाल पर मोहम्मद, इसका बुनियादी, इसके रूट कॉज क्या थे, इसका रूट कॉज ये था, देखिए दीन में इन्हराफ, दीन में इन्हराफ सबक बना, दीन का सही इंटरप्रिटेशन ना होना, दीन की सही तर्जुमानी ना होना, लोगों की जरूरियात को सही तरीके से उनका जवाब ना देना, इंसान के जहन में फिक्र पाई जाती है, इंसान तीन एक है, तीन है, नहीं समझ में आता है, इंसान तीन नहीं, ट्रिनिटी, इंसान नहीं समझ, जवाब नहीं दे पा रहे, मसीहत आज तक इस हकीकत को नहीं साबित कर पाई, जहां पे मिसाल के तौर पे ईसा बंदे भी है और खुदा भी है नहीं जवाब दे पाई, इमाम छठे इमाम का वाकया है,
कि बहुत सारी गुफ्तगू मसीहत के सिलसिले में बहुत सारे डिबेट्स मुनाजरे हुए, कहते हैं कि जनाबी बहुत सारी बात हो, लेकिन कहते हैं जनाबी ईसा की सारी बात अच्छी थी, उनसे बड़ा कोई जाहिर नहीं था, उनसे बड़ा कोई रोजेदार नहीं था, उनसे बड़ा कोई परहेजगार नहीं था, उनसे कोई अच्छा इंसान नहीं था, लेकिन एक मुश्किल उनमें थी, समझो चाह रहा था, एक मुश्किल थी। क्या मुश्किल थी, क्या बात कर रहे, क्या उनमें मुश्किल ये थी कि वो नमाज नहीं पढ़ते थे, इबादत नहीं करते थे। क्या कैसी बात कर रहे वाले, उनकी इबादतें, उनकी इबादत का तो आज तक कोई जवाब नहीं ले पाया, दे पाया। तो फौरन इमाम ने कहा ये बताओ वो इबादत करते किसकी थे, अगर वो इबादत करते थे तो इबादत करते किसकी थे, खुदा कभी भी अपनी इबादत नहीं किया करता, तो क्यों ना आपने खुदा कभी भी अपनी इबादत नहीं करता है, तो अब ये सवाल का जवाब नहीं दे पाई। अब जब आप इंसान के अंदर जो क्वेरीज पाई जाती है, जो क्वेश्चन पाए जाते हैं, नहीं जवाब मिलेगा उसका, इंसान जो है दीन से भागेगा, इंसान दीन से दूर होगा। तो एक बुनियादी सबब हुआ मगरबी दुनिया में कि जो इंसान की नीड्स थी, उसके जरूरी सवालात थे, उसका जवाब नहीं दे पाया। एक बड़ी मुश्किल जो हुई वो बस मैं इसकी तरफ इशारा करूंगा, कल इसको कंप्लीट करूंगा। एक बड़ी मुश्किल जो हुई वो कि इंसान का वजूद गुम हो गया इस दुनिया में, इस फिलोसफी में, वेस्टर्न फिलोसफी में। आज तक मैं एक नाम बताऊं आपको फलसफी का, जिस फलसफी का आज तक कोई भी दुनिया का फिलोसफर जवाब नहीं लाता है, मुल्ला सदरा सदरुल मुतअल्लिन शिराजी, इस्लामी दुनिया के एक शिया आलिम कह के रहने वाले, बहुत ज्यादा पुरानी उम्र, आज से तकरीबन 250 साल पहले, मुल्ला सदरा के फलसफे का आज तक इनकी फिलोसफी का कोई जवाब नहीं देता है। आपने तफसीर भी लिखी है, फलसफे में किताब लिखी है, असफार अरबाब की किताब, कोई कोई दुनिया का कोई फिलोसफर जवाब नहीं ला पाया। इतनी बुनियादी और इतनी मजबूत फलसफे में फिक्र जो मुल्ला सदरा ने पेश की, सदरुल मुतअल्लिन शिराजी ने पेश की, आज तक कोई भी फलसफा दुनिया भर का, उसमें एक बुनियादी जो सब्जेक्ट है उसका बुनियादी बहस जो है, उन्होंने शुरू कहां से किया फलसफे में, फलसफे में उन्होंने तौहीद से शुरू नहीं किया, फलसफे में उन्होंने मिसाल के तौर पर किसी दूसरे मौजू से शुरू नहीं किया, दीन के रेशों से शुरू नहीं किया, फलसफे में उन्होंने शुरू किया कि इंसान की हकीकत क्या है। जो चारों अजीज हूं, यूरोप की मुश्किल यह थी कि यूरोप में फलसफा एक इंसान की मसशुदा तहरीफ शुदा तस्वीर पर मबनी था। इस्लामी फलसफे के कमाल ये था कि इस्लामी दुनिया में फलसफा जो है वो एक इंसान की हकीकी और सही तस्वीर पे मबनी था। बानी फलसफा, मैं बहुत एहतियात के साथ कह रहा हूं अजीजों, बानी फलसफा यानी मुफक्किरीन और अहले फिक्र, अहले नजर, अहले इरफान, अहले फलसफा को रूह देने वाले इमाम अली ने सब अपने बुनियादी कलाम में क्या कहा कि तुम खुदा को अगर पहचानना है, तुम्हें खुदा की शनाख्त अगर हासिल करनी है, अगर अपनी वजूद और अपनी हस्ती और अपनी हकीकत को पहचानना है, तो तुम कहीं ना जाओ, तुम अपने आप को पहचान लो, खुद से शुरू करो, खुदा तक पहुंचेगी। अब तो जो किया, खुद से शुरू करो, बात कहां तक पहुंचेगी, खुदा तक पहुंचेगी। तो बस मैं यहां बात को कंक्लूड कर रहा हूं। तो इंसान शनासी की सही डेफिनेशन तारीफ ना होना, क्या सही तारीफ है इंसान, इंसान की हकीकत क्या है, इंशाल्लाह कल इसकी सिलसिले में इशारा करूंगा। इंसान की वाज़ह तस्वीर ना होना, मैं सिर्फ अपने भाइयों को अर्ज करता चलूं कि इस पे तवज्जो करें। इंसान की अगर आपको तारीफ देखनी कि इंसान की हकीकत क्या है, आप जाके नहजुल्लाह का पहला खुतबा, दुआए अबू हमजा समाली, दुआए अबू हमजा समाली भाई मुबारक की सबसे तुलानी दुआ, उम्र लोग डर के मारे नहीं पड़ते हैं, शहर के वक्त नहीं जाने वाली। मैं रिक्वेस्ट करूंगा, अपील करूंगा, बुजुर्ग तो हमारे इंशाल्लाह जरूर पढ़ते होंगे, मैं रिक्वेस्ट ये करूंगा अपने भाइयों से कि उस अरबी में कतल ना पढ़िए, अरबी में ना पढ़िए। क्यों अजीजों, क्योंकि अगर फर्ज कीजिए आपने किसी चीनी खतीब को यहां बैठा दिया, वो पूरी एजेंडे की तकरीर कर जाए, सर तो आप हिलाते रहे लेकिन कुछ समझ में आएगा, ज़बाने यारम चीनी है स्वमन चीनी नहीं दान, यही मुसीबत हो गया। तो वहां भी मुश्किल ये है कि जो मारिफ का मखज़न है, हकीकतों की शनाख्त का मेन रिसोर्स है, हम इधर उधर जाते हैं, हम नहीं समझ पाए। क्यों? क्योंकि मसला ये क्या, हम अरबी नहीं जानते, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मुसीबत नहीं है, ज़बान रिसोर्स है इल्म के पहुंचाने का, ज़बान इल्म का नाम नहीं है, आप मुझसे बेहतर जानते हैं अजीजों, ज़बान इंतकाल इल्म का वसीला है, इंतकाल इल्म का जरिया है, हम नहीं जानते, कोई मसला नहीं है, हमें मवाद चाहिए, मारिफत चाहिए, ज़बान थोड़ी सीखनी, ज़बान नहीं आती तो जो है ना। तो सबसे पहला सही पे यकीन, प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है अपने भाइयों से कि आप दुआ अपने समाली का तर्जुमा करो, हर रोज में 5 लाइन का ट्रांसलेशन तर्जुमा करो, सिर्फ 5 सतमों का,
और अजीजों टाइम मैनेजमेंट हो तो सही निकल सकता है। 5-17 कितनी देर में खत्म होती है अजीजों? तर्जुमा आपको इंग्लिश में मिलेगा, तर्जुमा आपको हिंदी में मिलेगा, उर्दू में मिलेगा, फ्रेंच में मिलेगा, डिफरेंट लैंग्वेजेस में आपको जिस जबान में आप चाहे हर जबान में आपको तर्जुमा मिलेगा। मैं किस लिए कह रहा हूं, अगर इंसान शनासी और हकीकत इंसान क्या, कल इसकी तरफ इशारा करूंगा, अगर इसकी शनाख्त और इसकी हकीकत का सही सही तस्वीर अगर इसकी हकीकत की हासिल करनी है तो इन दुआओं में जाकर दुआ अरफा में आप पढ़ते, ये भी भूला नहीं, दुआ डर के बारे में पढ़ते नहीं, अरफे का दिन गुजर जाता है। जनाब मुस्लिम की शहादत से हम खूब मेहनत करते हैं, यकीनन करें अजीजों कम ना हो, यकीनन कम ना हो, लेकिन उस दिन जो इमाम हुसैन का ये मखज़र इल्म है, जो मारिफत का बुनियादी जरिया है शनाख्त का, हम नहीं पढ़ पाते। पढ़ते भी है तो मिसाल के तौर पर फर्ज कीजिए, क्या नाम है, इस बुलेट की रफ्तार से बात आप कहते हैं मौलाना जल्दी जल्दी खत्म करो, ठीक है, तो मैं तो समझता हूँ अजीजों कभी कभी फरिश्ते भी नहीं समझ पाते क्या पढ़ा अच्छा, क्यों वजह ये कि हमको हमको खत्म करना है, टाइम कवर करना है। अजीजों दुआएं बीमारियों का, रूहानी बीमारियों का नुस्खा है, ये टाइम कवर करने का नहीं है, सिर्फ जल्दी जल्दी पढ़कर खत्म कर देना इसका जरिया नहीं है अजीज, मुसीबत ये हुई, ये हमारे लिए जरिया थी शनाख्त का, यही वजह बहुत सारी बातों से नहीं आसना। तो इंसान शनासी के लिए दुआए रफा, उसका प्लीज तर्जुमा पढ़िए, दुआए अबू हमजा समाली, सैफ सज्जादिया एक मतरूक खजाना है कि जिसकी चाबी हमारे पास है लेकिन हम खोल नहीं रहे, उसको प्लीज स्टडी कीजिए, उसको प्लीज मौका मिले। अब सारे तो एक साथ ही होंगे, एक एक चीज को उठाइए, एक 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 मौजू उठाइए, मिसाल के तौर पर दुआए रफा को या दुआए अबू हमजा समाली को, अभी साल भर बाकी माह मुबारक रमजान के लिए, मिसाल के तौर पर 8-9 महीने बाकी, हर रोज 5-17 उससे ज्यादा नहीं है। हमें अरबी पढ़ के सवाब नहीं लेना, जो कंसेप्ट ऑफ सवाब जो है ना, इसने कौन का कबाब निकाल दिया, वसीला है लेकिन सवाब है क्या, ये कंसेप्ट जो हमने सवाब का निकाल कर प्राप्त होते हैं उसने तबाह कर दिया, हम खत्म कर दिया बहुत सारे मसाइल मस्त हो गए। तो बस मैं अपनी यहां बात को रोक रहा हूं, जितनी बात होगी इंशाल्लाह कल इसको कंटिन्यू करूं। तो ये रिसोर्सेस जो है इंसान की शनाख्त का, मगरबी दुनिया में या आज तो मगरब मशरक सब एक चुका, आज की दुनिया में जो एक तबका दीन से दूर होता जा रहा है उसका सबब है इंसान की हकीकत को ना पहचानना, क्योंकि जब इंसान अपनी हकीकत को नहीं पहचानता तब कहीं मादा परस्ती की तरफ जाता है, तब कहीं मादे का असीर होता है। इसके लिए कल तस्वीर इंशाल्लाह आपकी खिदमत में पेश करूं कि किस कदर इंसान मस्त हो गया। आप देखिए जितने भी कर्बनाक वाकये हुए, आप देखिए कोई भी जितने भी आप आइमा की जिंदगी में देखिए, जितने भी जालिम हुए चाहे बनी मैया हो चाहे बनी अब्बास हो, जितने भी थे कोई भी दीनदार नहीं, अय्यार थे लेकिन कोई भी दीनदार नहीं। कुछ लोगों ने दीनदारी जाहिरी तौर पे दिखाई, पता आप मतलब आप ये देखें ये जो आपने देखा है ना, कभी कभी सुनते हैं कि कर्बला में एक तरफ अजाने हो रही है और इमाम हुसैन की तरफ भी अजाने हो रही है, लश्कर यजीद में भी अजाने हो रही है, नहीं है तो ये वो अजान थी नहीं। अब मैं आपको मिसाल दूं ये कौन सी अजाने थी, ये वो अजान थी कि जो यजीद ने दरबार में दिलवाई इमाम हुसैन जनाब सज्जाद के खुतबे को रोक ले, ये नुमाइशी अजाने थी, ये नुमाइशी नमाजें थी, असल दीन मस हो चुका था। क्यों? क्योंकि इस कदर मादा परस्ती पस्तियों से लगाव, मैं इस्तेलाह बहुत सोच के इस्तेमाल करूं, इस कदर बढ़ चुका था कि वो बिल्कुल जो है सब कुछ तसी हो गया था, दिल जो है संग हो गया, पत्थर हो गया था। दिल पत्थर हो जाए तो बदतरीन जुर्म इंसान करने को तैयार हो। फरजंद रसूल नवासे रसूल, मैं कुछ आज नफसियाती पहलू कर्बला के आपकी खिदमत में पेश करूंगा आज हूं कि इस जाविये से शायद आपने कभी गौर किया नहीं, किया नहीं मानते आप जरा गौर कीजिए। कर्बला में तीर के हमले, नैजों के हमले और तलवारों के हमले, पत्थर, तशनगी, ये सारी चीजें अजीजों गम था, मुसीबत थी, लेकिन इनसे कहीं ज्यादा कुछ चीजें ऐसी थी कि जिससे इमाम हुसैन का खासकर दिल जख्मी हुआ जा रहा। कभी आपने गौर किया चीजें क्या थी कि जिससे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दिल, जिस हमने कोई तारीख ये नहीं लिखती कि इमाम हुसैन के दिल में कितना जख्म था, तारीख ये तो लिखती है
का जिसमें कि इमाम हुसैन का कुर्ता जो है 110 सोराख थे कुर्तों में। तारीख ये तो लिखती है, तारीख ये नहीं लिखती है कि इमाम हुसैन का दिल किसका बचा लिया। मैं दो तीन मंजर आपके खिदमत में पेश करूँ। इमाम हुसैन जख्मों के दर्द से जिस्म पे रोए नहीं है करबला में, हाँ जब दिल जख्मी हुआ है इमाम हुसैन का तो आपने लिया क्या। मैं दो तीन मंजर आपके खिदमत में पेश करूँ। सुनिएगा इमाम हुसैन के रोने का, अल्लाह आपकी आवाजों पर रहमत नाजिल करे अजीज, कितना कर्ब का दर्द का एहसास कर रहे हैं अजीज। मालूम है अजीज, असर आश रोज आश असर आशु यानी आशु का दिन गुजरने के बाद इमाम सज्जाद की बीमारी आप सबको मालूम है किस कद रशी का आलम था आपके ऊपर। असर आशु इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तीन चार मरहले ऐसे हैं कि जहां इमाम हुसैन ने शदीद गिरिया किया असर आशु। और वो गिरिया जब इंसान कब करता है, गिरिया इंसान मुमकिन है जिस्म की चोट पे गिरिया ना करे इंसान, लेकिन जब इंसान के दिल को चोट पड़ती है तो इंसान गिरिया। एक लम्हा सुनिए असर आशु की गिरिया। इमाम हुसैन सैयद सज्जाद के पास रुख्सत के लिए, जैसे रुख्सत के लिए आए सैयद सज्जाद के पास, तो सुबह भी सैयद सज्जाद से मुलाकात हुई और असर के वक्त भी मुलाकात के लिए आए। तो एक मरतबा आवाज दी, बेटा अली या बुनैया अली। इमाम सज्जाद जनाब जालिम से पूछते पुपी अम्मा आके खोली, कहा पुपी अम्मा कौन आया। आप इसके दर्द को महसूस कीजिए, क्या बात थी, क्यों सैयद सज्जाद कह रहे थे पुपी अम्मा कौन आया। इसलिए कह रहे थे कि सुबह बाबा का चेहरा देखा था तो जख्म नहीं थे चेहरे पर, लेकिन ऐसा आशुर देखा तो चेहरा खून से सूख था। अल्लाह कुछ ना पूछो, बस ये जान लो कि शिशवाई की भी कुर्बानी
السر المستودع فيها بعدد ما حاط به علم اخبار الاناس والجسادات وقبول فرما قابل بتمام ذات وقبول فرما حسين فبين والي ناسوك واسطات بخدايا ہمیں دنیا میں امام حسین کی زیارت اور آخرت میں شفاعت عطا فرما اہل بیت کے چاہنے والے دنیا میں جہاں بھی عراق افغانستان فلسطین پارا چنا کشمیر بحرین یمن سعودی عرب اسم رہنے والے یورپ افریقہ کے ممالک رہنے والے اہل بیت کے چاہنے والوں کی جان مال عزت اور آبرو کو محفوظ فرما علماء اکرام کو پیدا ملک کی بسیستانی عطا خامنائی کو طول عمر صحت و سلامتی عافیت عطا فرما امام زمانہ کے ظہور میں تاجید فرما ہمیں اور ہماری نسل میں آنے والے لوگوں کو ایمان کا عاشق ناصر مددگار بنا ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم